हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। दोस्तों, आपके पास सैमसंग गैलेक्सी M55 मोबाइल है, तो उस मोबाइल में आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो किस तरीके से अपने मोबाइल में रिंगटोन चेंज कर पाओगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फोन में सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा रिंगटोन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके फोन में बहुत सारी रिंगटोन दी जाएंगी, तो जो रिंगटोन आपको पसंद हो उस पर क्लिक कर देना है। तो देखिए, हम आपको इस तरीके से करके दिखा देती हूँ। दोस्तों, इस तरीके से अपने मोबाइल में रिंगटोन चेंज कर पाओगे।